मन्नत मतलब मन्नत को बंद कर दिया बक्से में। मल्लिका ने, वो बैठी है वहाँ पे मल्लिका ने और उन्होंने विशाखा जी ने, और वो चाहती हैं कि विक्रांत सर की याददाश्त बचपन की वापस आ जाए और फुल कलेश हो जाए लाइफ में, क्योंकि उनकी पूरी प्लानिंग है उनकी प्रॉपर्टी हड़पने की। एंड मन्नत वांट्स टू डिस्कवर द रियल ट्रूथ। और वो, और स्पेशली मतलब भले भले चाहे भले यही सच हो, बट वो सच विक्रांत सर को नुकसान ना पहुंचाए, उनको कोई झटका ना लगे। तो दैट्स द दैट इज़ व्हाट दे आर ट्राइंग टू डू।